हेलो हाय नमस्कार मु अपराजिता आज मु आपण मन संगे शेयर करने को जाऊँगी गोटे परफेक्ट इवनिंग स्नैक्स रेसिपी। आज मु बनी थी पोटैटो बाइट्स बहुत ही क्रिस्पी क्रंची। चलतु बेसी डेरी न करिके आज रेसिपी को स्टार्ट करि नबा। तो ये प्रथमे मु किछि आलू को बड़ साइज आलू को एठी मु बॉईल करनी ये बॉईल हो सारा पर मुझे पील करी नहीं तापर एठी मु दे दूची हाफ टी स्पून रेड चिली फ्लेक्स हाफ टी स्पून एठी मु ऑरिगेनो दूची तापर एठी मु पिरी पिरी मसाला दूची आपण माने पिरी पिरी मसाला जगार जीरा गुंड भी दे पारिबे। तापर एठी मु दूची टेस्ट अनुसार लूण आ एठी 4 to 5 टेबल स्पून कॉर्नफ्लोर दूची आपण माने कॉर्नफ्लोर जगार भी राइस फ्लोर यूज करि पारिबे। तापर एठी किछि कटा धनिया पत्र देकी एठी मु आलू को भलो से मिक्स करि नेबी। आपण माने चाहिए एठी पियाज को भी चॉप करके दे पारिबे बा रसुण को भी चॉप करके भी दे पारिबे। एठी देखंतु आलू मिक्स हो सारलानी। एबे मु एठी गोटे टेबल स्पून रिफाइन तेल दूची पुणी थरे मु आकु मिक्स करि नेबी गोटे डोटे फॉर्म होबा जाए। आपण माने एठी अधिका भी कॉर्नफ्लोर यूज करि पारिबे। मु एठी 4 to 5 टेबल स्पून देछि आपण 7 to 8 टेबल स्पून कॉर्नफ्लोर एठी ऐड करि पारिबे। तापर एठी देखंतु गोटे डोटे फॉर्म हेई सारछि। एबे मु आकु भलो से मिक्स कर सारला परे मु आकु दुईटा पार्ट रे डिवाइड कर नेछि। एबे मु आकु रोल करि नेबी। आपण माने एटा को एज अ इवनिंग स्नैक्स भी बने की खाई पारिबे बा छुआ को भी स्कूल टिफिन बॉक्स से भी बने की दे पारिबे। एयर फ्राई करी मु तो एठी डीप फ्राई करी तो आपण माने चाहिए एयर फ्राई भी करि पारिबे। तापर एठी रोल कर सारला परे मु एठी गोटे नाइफ हेल्प रे मु आकु स्मॉल साइज छोटो साइज काटी नउची। आपण निज चॉइस अनुसार जेमिति आपण को पसंद से अनुसार आपण काटी पारिबे। तापर एठी काटी सारला परे मु एठी गोटे फोर्क हेल्प रे पोटैटो बाइट से गोटे डिजाइन टे दे देबी। बाकी गुड़ा को भी मु एई भलिया भाबरे रेडी करि नउची। तो आपण माने प्लीज एई रेसिपी वीडियो को आपण घरे ट्राई करिक देखंतु। मु श्योर अछि आपण मानको बहुत भल लागिवो। मोर एई वीडियो रे जदी भल लागे मो वीडियो को गोटे लाइक टे कर देबे आ मो चैनल टी को सब्सक्राइब कर देबे। आउ एटा को आपण माने रेडी करिक भी फ्रीजर रे स्टोर करि परिबे। एटा बहुत दिन जाय स्टोर हेई जिवो फ्रीजर रे। एटा को आपण जिप लॉक बैग जो आसे ताधरे भी आपण रखिकी भी स्टोर करि परिबे। तापर एठी देखंतु मु सब गुडा को एठी पोटैटो बाइट्स रेडी कर सारलिनी। तापर एठी मु किछि तेल गरम करनी छी रिफाइन तेल। एठी भलो से तेल गरम हे सारला परे मु आकु पूरा लो टू मीडियम फ्लेम रे पूरा क्रिस्पी होबा जाय मु आकु फ्राई करनु छी। ये ओवरऑल पोटैटो बाइट्स को पूरा भल से रेडी होवाई माने क्रंची होवाई ये लो टू मीडियम फ्लेम रे 5 मिनट लगे 5 ରୁ 6 मिनट। यहाँ डिपेंड करे जो टेम्परेचर उपरे फ्लेम उपरे सब डिपेंड करे। तो ये मते टोटली लगी 5 ରୁ 6 मिनट पूरा क्रिस्पी करने पोटैटो बाइट्स को। तो ये देखो मोर पोटैटो बाइट्स गुड़ा पूरा रेडी हो गलानी। एबे मु आकु काढ़ी नउची आ ये भलिया सेम मु बाकी गुड़ा को भी फ्राई करनेबी। तो हमर एठी रेडी हो जिवो क्रिस्पी क्रंची पोटैटो बाइट्स। आ एटा को आपण माने केचप संगरे बा मेयोनीज संगरे बा चिली सॉस संगरे भी एंजॉय कर पारिबे। तो मु आशा करूँ मोर ये रेसिपी वीडियो आपण मानकु भल लागिथिबो। भल लागिले प्लीज वीडियो को गोटे लाइक टे कर देबे मो चैनल टी को सब्सक्राइब कर देबे। आ मोर ये वीडियो को देखिबार आपण मानकर बहुत बहुत थैंक यू। पुणी थरे देखा हबो आहुरी गोटे नुवा वीडियो रे।